अरे बात नहीं हो पाई थी ना, पहले मैं थोड़ा काम पे था तो अभी इसलिए कॉल किया। यान और रंगान वाला गाना है ना जो आप सुनाते थे पहले, उसको गाओ पूरा। पता नहीं कहाँ से मैं शुरू करूं। आई रियली डोंट नो हाउ टू से। जैन में शुरू किया था, नाउ इट्स मे। आई विश मैं वो टाइम ला पाऊं जब पहली बार लिखा था मैंने अपनी माँ पे ऐसे। आई जस्ट वॉन्ट टू टेल यू कि तेरे बिना मैं कुछ भी नहीं हूँ माँ। हैप्पी मदर्स डे। ऐसा नहीं है कि मैं तेरे बारे में सोचता नहीं हूँ और नहीं आती है मुझे तेरी याद, पर क्या करूँ, डबल हो गया काम काज। आई नो आई ऑलवेज टुक यू फॉर ग्रांटेड और बेअसर हो गए मुझ पर तेरे डांट, पर यू हैव नो क्लू व्हाट आई फील फॉर यू। ये बताने की थोड़ी सी कोशिश करूंगा बस मैं आज। आई मिस यू माँ, और हर तकलीफ में लगता है काश तू यहाँ पर होती, जैसे बचपन में मनाती थी। आई विश तू वापस ले लेती गोदी, कैसे ना स्कूल जाने के लिए मेरे बाल बनाती थी और दीदी की चोटी, और हमें फोर्स करती थी वही बोरिंग वेजिटेबल खाना, करेला और रोटी। अभी तक मैं और दीदी लड़ते हैं कि किससे ज्यादा करती है मम्मी प्यार। अपने लुक्स के बारे में तुझसे कुछ भी पूछना है बेकार, क्योंकि मैं कितना भी बुरा लगूं तू बस ये कहती है दैट माय सन इज अ सुपरस्टार। तो किचन की एक जीनी है और बस पूरी करती रही हमारी विश, हमेशा ठंडा खाती रही और हम सबका बचा अनफिनिश्ड। बिना किए चू इन फीवर एंड फ्लू बस बैठा के खिलाती रही तू। बाद में कभी पूछा नहीं माँ हमने तुझसे व्हाट्स योर फेवरेट डिश। तूने हमेशा मुझे अपने से ज्यादा प्यार किया है और मैंने हमेशा किया है तुझे तंग। कभी लगता है यू डोंट लव मी मोर देन योर बर्नी एंड बर्तन। गजब के किचन में तेरे सारे स्टन और जगह जगह पे योर हैंड्स आर बर्न। तुझमें सुपरमैन और स्पाइडरमैन से ज्यादा शक्ति है माँ, यू आर द अल्टीमेट सुपर वूमन। मैं अपने दोस्त के बारे में सोचता हूँ, ही यूज टू प्रे डे एंड नाइट, और मैंने नोटिस किया ही यूज टू क्राई बिछाते बिछाते नमाज के लिए चटाई। फिर एक दिन पूछा मैंने उससे, क्या जरूरत है भाई इतना तकलीफ लेने की। वो बोला भाई मैं एक्चुअली खुद के लिए दुआ मांगता हूँ, क्योंकि मेरे पास माँ नहीं है टू प्रे फॉर मी। देन आई हग्ड हिम और फूट फूट के रोए हम। आई फेल्ट लाइट आफ्टर दैट। ऐसा लगा सारा टेंशन उलझन फ्रस्ट्रेशन सब कुछ हो गया खत्म। लगा सपने पूरे ना भी हुए ना तो मुझे जरा सा भी नहीं होगा गम। लगा आई गॉट एवरीथिंग, आई गॉट माय मॉम। पीछे पड़ी रहती है कि करना ये दाढ़ी क्लीन, और सारे सिलती है मेरे माँ ने मेरे एक्सपेंसिव फटे हुए जीन्स। कितना बोला नहीं खाना है, आई एम ट्राइंग टू बी लीन, पर रोटी आना बंद नहीं होती है। कहती है घी में होता है सबसे ज्यादा प्रोटीन। सबसे फेवरेट मैच होता है देखना मेरी माँ वर्सेस टच स्क्रीन। अगर फुटबॉल भी चल रहा है तो एक ही सवाल होता है कि आउट तो नहीं हुआ ना सचिन। तेरे बिना अधूरे हैं माँ मेरे एम्बिशन, मेरे सब ड्रीम। अकेला लड़ने की ताकत नहीं है मुझ में। एवरी सेकंड आई नीड योर ब्लेसिंग। जो तूने किया वो मेरी समझ से बाहर का है, मुझे एक्चुअली में नहीं होता यकीन। व्हेन वाज द लास्ट टाइम यू बॉट समथिंग फॉर योर सेल्फ। कब की थी माँ लास्ट टाइम शॉपिंग। कैसे ना माँ, मैं तुझे कुत्ते की माँ बिल्ली की माँ बोल के भाग जाया करता था, याद है माँ वो दिन। और मुझसे परेशान होकर तू क्या करती थी मरने की एक्टिंग। ये खून का जरूर रिश्ता है पर उससे थोड़ा ज्यादा थिक सा है। बड़े से बड़े डर माँ तेरे सामने कहाँ टिकता है। इसीलिए तो एक बछड़े की माँ अपने बच्चे के लिए शेर से लड़ लेती है, एक जानवर का बच्चा भी डराने पर अपने माँ के पीछे जाकर छिपता है। आई डोंट नो हाउ यू डू ऑल दिस थिंग्स। ये सब लगता मुझे एक मैजिक ट्रिक सा है। ये रिलेशन सैक्रिफाइस पेन स्वेट और आंसुओं से बने ब्रिक्स का है। यू आर द प्रीटीएस्ट माँ, तेरे सामने कहाँ करीना कहाँ कटरीना कहाँ दिपका है। मुझे बहुत अच्छा लगता है जब कोई बोलता है भाई तू एकदम तेरे माँ जैसा दिखता है। आई नो तू कई बार सोई हमें खिलाकर भूखे पेट, और पैसे बचा बचा कर हमें कपड़े दिलाए और बर्थडेज में केक्स। इतनी आदत है कि रेस्टोरेंट में भी लेने लगती है खाने के बाद हमारे प्लेट। तेरे सामने सारे रिश्ते फीके लगते हैं माँ, सबके सब लगते हैं फेक। जो बन पड़ा तूने वो सब किया, न जाने कितने जलाए मेरे लिए दिए और मोमबत्तियाँ। बिना लिए रातों को झपकियाँ तूने, पट्टियाँ लगाकर बुखार में सुलाया है मुझे देकर झप्पियाँ। यू गिव मी वैल्यूज टैलेंट स्ट्रेंथ, ये जादू माँ तूने कब किया। शायद पॉसिबल नहीं था ऊपर वाले का हर जगह होना, इसीलिए उसने तुझे दे दी अपनी सारी शक्तियाँ। हम सॉरी माँ कि भूल जाता हूँ तुझे वापस करना फ़ोन। हम सॉरी कभी कभी शायद रूड हो जाता है मेरे बात करने का टोन। हम सॉरी कि इस बार वापस नहीं आ पाया घर में होली पे, और झूठ बोला कि मुझे छुट्टी नहीं मिली ऑफिस से। हम सॉरी माँ कि मैं वहाँ नहीं हूँ व्हेन यू नीड मी। हम सॉरी कि शायद अकेले चढ़नी पड़ती तुझे घर की लंबी सीढ़ी। हम सॉरी कि खुद लगाना पड़ता है तुझे अपने पैरों पे तेल। हम सॉरी कि मैं वापस भूल गया विश करना तुझे तेरे जन्मदिन पे। हम सॉरी कि तुझसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते कभी मेरे ड्रीम और एम्बिशन। हम सॉरी कि शायद नहीं बन पा रहा हूँ
मैं तेरा वो परफेक्ट सन। क्या तू दमे की दवाई टाइम पर खाती है माँ? घुटनों पे दर्द था ना, क्या ढंग से चल पाती है माँ? मैं बोलने की बहुत कोशिश करता हूँ पर पता नहीं क्यों रुक जाता हूँ मैं, कि मुझे बहुत ज्यादा तेरी याद आती है माँ। उस दिन से मैं डरता हूँ जब नहीं लगेगा तेरा फोन और ऑटोमेटेड आवाज बोलेगी द पर्सन यू आर ट्राइंग इज गॉन। ये डर मुझे हमेशा सताता है माँ। आई एम स्कैर्ड ऑफ बींग अलोन। यू आर द रीजन आई एम अलाइव। माँ तेरे बिना मेरा है कौन? मैं जानता हूँ ये सब पहले मैंने बोला नहीं है एंड इट्स लिटिल ओवरवेलमिंग फॉर यू, लेकिन बहुत दिनों से मुझे ये बोलना था, बहुत समय से था ये सब ड्यू, कि तू हंसती रहे, हेल्दी रहे, खुश रहे। ऊपर वाले से बस मैं यही करता हूँ प्रे। हैप्पी मदर्स डे लवली, लव यू।